प्रचार के दौरान ये बहुत सारे कला अपनाए जाते हैं तो दीदी की कला ये है कि सांप्रदायिक ध्रुवीकरण करना इस क्षेत्र के अंदर क्योंकि हमारा जो बहरमपुर लोकसभा क्षेत्र है 66 परसेंट मुस्लिम पॉपुलेशन है इसलिए उनको भड़काने के लिए इन्होंने कहा कि भाई हर बार तो दादा को देते बस भाई को दो लेकिन फिर भी वो कामयाब नहीं हुई क्योंकि एक बड़ा हिस्सा मुसलमान पॉपुलेशन की वो मुझे वोट दिया दुआ किया मदद किया और इसके साथ साथ ये सत्तारूढ़ पार्टी खुद हिंदुओं को कहने लगे कि जिनको हम उम्मीदवार खड़ा किए हैं मुसलमानों के बीच टीएमसी और कांग्रेस में लड़ाई की चलते वो हार जाएगी हिंदुओं आपके लिए बड़ी सुनहरा मौका है आप बीजेपी को जिता दो यही टीएमसी हिंदू की इलाके में जाकर यही कहा क्योंकि उनका एक ही मकसद थे कि किसी हालत में आदि चौधरी को हराना और वो कामयाब हुई नहीं तो एक पार्टी किसी को कहते हैं कि मुसलमान को वोट दो हिंदू को वोट दिया और नहीं और दूसरी तरफ हिंदू को कहते हैं कि मौका सुनेरा है बीजेपी को जिता दो ये सारे कोई जानकारी है ये, इसलिए पिछले चुनाव की मुकाबला इस चुनाव में पिछले चुनाव की तुलना में इस चुनाव में बीजेपी पार्टी की ढाई गुना वोट इजाफा हुई है और इसी के चलते मैं हार भी गए है। अगर पिछले जैसे हिंदुओं की वोट मेरे पास रहते तो नहीं मैं नहीं हारते तो बस दीदी की खेल जीत गई दीदी की जो कला सफल हो गई और मैं क्या कह चाहता है फिर भी मैं तो हारी और हार को मैं स्वीकार किया और मैं हमारे जो उम्मीदवार जीते हैं यूसुफ पठान जी उनके लिए मेरा शुभकामना है वो आगे बढ़ते रहे लोगों को सेवा करे बस और क्या है तो पश्चिम बंगाल राज्य सबसे दुर्भाग्य दीदी एत किचू पे खुशी ना एम मारतेम्भ कर दिए से हमें तो सेटाई बोले बांगल्ला सभी तो हल्बर हिंसा बंद हो ভোট তো হলো আপনি তো জিতলেন এখন দিদি প্রধানমন্ত্রী হবে ফোকাবাবু মুখ্যমন্ত্রী হবে তার প্রচেষ্টা শুরু হয়ে গেছে আর কি চাই আপনার এরপরে সাধারণ ভোটারদেরকে উপর হামলা করে কী লাভ আছে সাধারণ কর্মীদের উপর হামলা করে কী লাভ আছে আমাদের কর্মী তারা আমাদের আমাদের তারা পার্টির লোক তাদের উপর হামলা করার আগে আমাদেরকে জেলে ভোট দিব মিটে গেল ঝামেলা अरे दिल्ली से तक क्यों नहीं आएंगे मैं पार्टी के तो हूँ कल सी सी की मीटिंग में जा रहा हूँ इसलिए बुलाया गया दिल्ली से मैं सी की सी भी हूँ साथ साथ कल खारगे साहब भी फ़ोन किए ये मेरे मेरे साथ मेरे पार्टी की कोई दूर नहीं बनी ये जो अफवाह फैला जा रहे हैं ये बेकार बात है ये अनाप सर क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं कल खारगे साहब ने खुद फ़ोन किया था आज मैं दिल्ली जा रहा हूँ कल दिल्ली वालों को कह दीजिए कि हमारे सी डब्ल्यू सी की मीटिंग में मैं शामिल हो रहा हूँ देखिए क्यों कहाँ क्या कुछ बोलते इसका जवाब देने के लिए मैं काबिल तो नहीं हूँ दिल्ली बुलाया क्योंकि मैं सी डब्ल्यू सी की मेम्बर हूँ और कल हमारे सी डब्ल्यू सी की एक्सटेंडेड कमेटी की मीटिंग भी है तो इसलिए दिल्ली से बुलावा है कल मल्लिकार्जुन खड़गे साहब खुद मुझसे बात किए पता नहीं कहाँ से क्या आपको जब मनग्रंथ

কিরে তোদের হলো পিপি বর এসেছে পড়ে যাবি তো

Não é lógico aquilo que sinto quando eu te vi nesse dia cair.